क्या हुआ आशीष, क्यों मार रहा है उसको? सर ये हरामखोर आपको बोलता है आप टाइम पास करते हो। मैंने बोला है टाइम पास नहीं कर रहे सर। सर सिर्फ शिक्षा, विद्या, सरस्वती पे ध्यान देते हैं। और ये प्रिया है इसका नाम। तेरी हिम्मत कैसे हुई? तेरे को पता है सर 40 साल से वर्जिन है। क्या? सज्जन है सर, मैं सज्जन है। सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान देते हैं। बोलने की हिम्मत कैसे? सेट ए सेट बी के पेपर थे ना? सेल्फी ले रहे? अरे नहीं रे, अजर ऐप यूज कर रहा हूँ। ये ना वीडियो चैटिंग ऐप है, इसके थ्रू तू न्यू फ्रेंड्स बना सकता है। अब देख, लेफ्ट स्वाइप करूंगा और देख नए लोगों से बात करूंगा, लेकिन मुझे लॉन्डो से बात नहीं करनी। तो जेंडर प्रेफरेंस फीमेल में चेंज कर देता हूँ, लड़के से बात करेंगे। ओ माय गॉड, लुक हु इज हियर, पक पक वाली मैडम। What the hell? हाँ, ए ले मैं नो पीस अब है मेरे पास। तू बता कब मिल रही है? हाँ, कोपचा इज रेडी। कौन आवाज कर रहा है? सर का लेक्चर है, फोन साइलेंट करो सब अपने। बेशरम लोग।